वेलकम टू हंगर लैब्स। और आज हम पनीर टिक्का बनाने वाले हैं। तो इसके लिए आप जिस दे सकते हो, कई सारी चीज़ें यूज़ करने वाले हैं, जैसे ओनियन, कैप्सिकम और ये टमाटो और पनीर। तो ये बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं इसके लिए। तो इसी तरीके से आप जो है प्याज को, ये शिमला मिर्च और ये टमाटो को इस तरीके से चॉप कीजिए। और ये जैसे हो सके तो पनीर के भी बड़े बड़े पीसेस आप कीजिए, जिससे एंड गाइस हम अभी पनीर टिक्का के लिए मसाला बना रहे हैं। तो आप देखिए किस तरीके से हम इसमें मसाले यूज़ करने वाले हैं। पहले आप सभी जो आपके जैसे पनीर, शिमला मिर्च और उन सबको एक बॉल में लीजिए। उसके बाद हम इसका मसाला तैयार करेंगे, इन सभी को साथ में अच्छे से डाइल्यूट करके। एंड गाइस में सबसे पहले हमने, जैसे आप देख सकते हैं, हम काली मिर्च अभी डाल रहे हैं इसमें। ये काली मिर्च है, काली मिर्च पाउडर। जैसे आपका कोई स्पाइसी पसंद है स्पाइसी रखिए, या फिर हल्का है तो नॉर्मल ये भी सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे यूज़ कीजिए। एंड थोड़ा सा हम इसमें कोरिएंडर, ये धनिया पाउडर डाल रहे हैं इसमें। थोड़े से टेस्ट के लिए हम लाल मिर्च यूज़ कर रहे हैं, ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा। एंड अभी हमने, जैसे आप देख सकते हैं, सारे मसाले हमने इसमें रख दिए हैं। अब हम इसको मिक्स करने के लिए अच्छे से, आप देख सकते हैं बगल में, इसमें हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे सारे मसालों को, क्योंकि ये बॉल में इधर उधर गिरेंगे। आप इसी तरह कीजिए, आपके पास बड़ा बॉल हो तो आप उसमें कीजिए जो आपको कंफर्टेबल हो। तो अभी हम इसमें कर रहे हैं। इस तरीके से आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिए सारे मसालों को प्रॉपरली, हर एक पीस पे रब हो गया सारा मसाला। ये मत दिखाओ, काफ़ी चाट मसाला डाल रहे हैं इसके लिए। इसमें से थोड़ा टेस्ट आएगा। इसमें चाट मसाला, जैसे आप सारे मसाले डालिए, आप उस टाइम में डाल सकते हैं, या फिर आप बाद में भी इसको डाल सकते हैं। तो हम बाद में डाल दें। तो इस तरीके से अब हमारा ये पूरे इंग्रेडिएंट तैयार है। और हम अब इसे ओवन में ग्रिल का और कन्विंस करेंगे पहले। हाय गाइस, देख सकते हैं अब थोड़ा हम अपने, जैसे आप ओवन को थोड़ा प्री हीट करेंगे। इसके लिए हम कन्वेक्शन, देखिए, इसको प्रेस करेंगे और इसको 180 डिग्री पे प्री हीट करेंगे एटलीस्ट 1 मिनट। 1 मिनट तक आप इसे प्री हीट कीजिए। वैसे हमारा भी ये जैसे रेडी हो चुका है पूरा सेटअप। इस तरीके से जो है पूरे टिक्के को हमने ये स्टिक्स के अंदर पूरी तरीके से कर दिया है। इसी तरीके से आप भी कीजिएगा। एंड अब जो है हमने जैसे हमने प्री हीट किया था, तो हम फिर से इसको 180 डिग्री पे कर रहे हैं। और ये हमारे टिक्के गए ओवन के अंदर। और हम करते हैं इसको स्टार्ट। इसको गाइस हम 10 मिनट के लिए करेंगे। 10 मिनट तक आप इसको अच्छे से कन्वेक्शन पे करके करिए, ये 180 डिग्री तक। एंड गाइस, जैसे आप देख सकते हैं, हमारा कन्वेक्शन मोड लगभग हो चुका है। और अब हम इसको निकालने वाले हैं, बस कुछ ही सेकेंड्स में। देखिए गाइस, कन्वेक्शन मोड के बाद अब इसको हम इसमें थोड़ा सा बटर लगाएंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी सही से हो चुके हैं। अब इसको हम 3 से 4 मिनट ग्रिल करेंगे और एक अच्छे लुक के लिए। थोड़ा सा इसमें अच्छा सा आप देखोगे
बढ़िया सा कलर आएगा ग्रिल करने के बाद। सबसे पहले आप थोड़ा सा इसमें मक्खन लगाइए सब टिक को इस तरीके से। आप भी गाइस प्लीज़ इस डिश को ट्राई कीजिए अच्छे से अपने घर में। एंड गाइस प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और फॉलो कीजिए एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, जो भी देख रहे हैं। गाइस अब देखिए हमने इसमें सब में बटर लगा दिया। अब इसे हम ग्रिल के लिए लगाएंगे। अवन में डालने के बाद इसे आप ये ग्रिल मोड ऑन कीजिए। इसे हम एटलीस्ट 4 मिनट तक ग्रिल करेंगे। इसे आप ग्रिल होने दीजिए एटलीस्ट 4 मिनट तक। हमारा ये ग्रिल मोड भी अब हो चुका है, पूरा एंड हो चुका है इसका। अब 4-5 मिनट का अभी इसे ओपन करने वाले हैं। एंड ये देख सकते हैं हमारे पूरे ये टिक्का बन चुके हैं बहुत अच्छे से। देख लीजिए हमारी ये डिश बिल्कुल रेडी है। प्लीज़ आप इसी तरीके से अपने घर में एक बार ट्राई कीजिए इस डिश को।